गाइस कैसे हो आप सब? आई होप सब बढ़िया होगे और बढ़िया होना चाहिए। तो हैप्पी दिवाली टू ऑल ऑफ़ यू। तो आ चुके हैं हम दिवाली की शॉपिंग करने, मतलब बाकी शॉपिंग तो हो चुकी है, बम वगैरह ला चुके थे, बस वही लेने आया। तो चलो आगे जाके आपको दिखाता हूँ बम कर ले रहे हैं, बताते हैं क्या क्या लिया। सो गाइस आ चुके हैं हम बम लेने के लिए यहाँ पर, और ये पूरा देखो मार्केट लगा हुआ बम का। चलो आज कोई ट्रैफिक वाला नहीं रोकेगा आपको, पता मारेंगे मुंह के ऊपर लोग। हम आ जाएंगे घर पे, अब हमने बम ले लिए, देख सकते हैं आप। नहीं हम हमारा हाईवे ड्राइवर अमन। और ये मेरे बच्चे की पहली दिवाली है, सब हैप्पी दिवाली बोलना मेरे बच्चे को। काका वो देखो क्या कर रहा है।
चला दिया एंड कोठे के लिए सीढ़ी मार है वो सीढ़ी मार एंड करा दिया है यार नेट बैंक को बीच में तेरे फेवरेट ड्राइवर ये जा चल गया देखो इसकी जगह और ये खाली है ये भी खाली है ये भी खाली है आगे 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 जल्दी जान दो चल भाई जान दो लगी पीछे जाओ दूसरी को भी और ये मेरे भी चलाओ